अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, होप यू आर डूइंग वेल। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप 10,000 के बजट में एक गेमिंग पीसी किस तरीके से बिल्ड कर सकते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बिग डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि अगर आप सोच रहे हैं कि आप इस बजट में 1080p गेमिंग कर सकते हैं तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि दिस बजट इज़न्ट इनफ फॉर 1080p गेमिंग। तो सबसे पहले मैं अगर किसी को भी कोई कन्फ्यूजन हो तो वो कमेंट सेक्शन में पूछ सकता है मुझसे, और मैं आपको इस बिल्ड के बेंचमार्क्स भी वीडियो के एंड में बताऊंगा। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको एक ऐसा करना है कि आपको एक Q6600 वाला पीसी, मतलब एक क्वाड कोर पीसी बाय करना है जिसकी प्राइस अराउंड 4000 होनी चाहिए। अगर आप कहीं मार्केट वगैरह से बाय करें, आप OLX से भी चेक कर सकते हैं। OLX से चेक करने के लिए मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप CPU-Z और 2-3 बेंचमार्किंग सॉफ्टवेयर लाइक AIDA64 वगैरह अपनी USB में साथ लेके जाएँ और उसको अच्छे से स्ट्रेस टेस्ट करके उसके थर्मल्स देखें, क्योंकि OLX पे इस तरीके के स्कैम्स होते रहते हैं। अगर चेक करने वाला बंदा हो तो आप आसानी से OLX से बाय कर सकते हैं। मैं भी मोस्टली अपने प्राइस के रेफरेंसेस OLX से दूंगा। अब सबसे पहले आपको एक Q6600 वाला पीसी बाय करना है। उसके लिए अगर आप मुझसे स्पेसिफिक पूछें तो मैं आपको रेकमेंड करूँगा डेल प्रिसिजन T3400, जो मैंने ख़ुद पीसी यूज़ किया है। इस पीसी का जो मेन फ़ायदा है कि लोग जो OEM HP और डेल के पीसी इसलिए बाय नहीं करते क्योंकि उसमें पावर सप्लाई का एक इशू होता है कि पावर सप्लाई इन पीसी के साथ अच्छी नहीं आती, जो कि एक सही बात है, विच इज़ ट्रू। तो आपको उसके लिए इसमें ये फ़ायदा है कि इसमें अगर आप 525 वाट वाला एक वर्जन आता है और एक 375 वाट वाला आई थिंक वर्जन आता है। मैंने 525 वाट वाला वर्जन बाय किया था। उसमें फ़ायदा ये था कि उसकी पावर सप्लाई 80+ वाट सर्टिफाइड थी और 525 वाट इनफ होता है, जिसके साथ 260 पिन कनेक्टर्स भी थे, तो आप तकरीबन सारे ग्राफिक कार्ड आसानी से रन कर सकते थे। अच्छा, तो अब वीडियो के बारे में बिल्कुल सही से बात, मतलब टॉपिक बिल्कुल वीडियो की तरफ लेके आते हैं। तो आप एक Q6600 वाला पीसी बाय करेंगे, वो अराउंड आपको उसकी प्राइस 4000 होगी। आप 4000 से ज़्यादा का बाय नहीं करिएगा, कोशिश करिएगा बार्गेनिंग करके 4000 में आराम से आपको ये मिल जाएगा, जिसके साथ आपको 4GB रैम मिलेगी और एक बेसिक सी 120 या 200 टाइप की कोई आपको हार्ड ड्राइव मिल जाएगी। अच्छा, आपको ये 4000 में आसानी से इसलिए मिल जाएगा, लोग सोचेंगे कि 4GB रैम के साथ आपको आसानी से कैसे मिल रहा है। वो इसलिए मिल जाएगा क्योंकि DDR2 रैम बहुत चीप है। आपको चेक कर सकते हैं 4GB 1000 रुपये की भी आराम से आपको OLX से मिल जाएगी। तो आप अगर अलहदा भी बाय करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन आप 4000 से ज़्यादा पे नहीं करिएगा। उसके बाद मैं इसके साथ 2 ग्राफिक कार्ड लगाने के लिए रिकमेंड करूँगा। फर्स्ट, अगर आप चॉइस मेरी पूछें तो आप R7 260X बाय करने की कोशिश करिएगा। R7 260X का मसला ये है कि ये OLX पे बहुत कम है, 1 से 2 ही लगे हुए, पूरे पाकिस्तान में 2 ही ऐड है। लेकिन इसका जो मैं सेकंड कार्ड बताऊंगा उससे इसकी परफॉर्मेंस तकरीबन डे एंड नाइट का डिफरेंस है एक तरीके से मैं कहूँ तो। और इससे फ़ायदा ये होगा कि मोस्ट जो टाइटल्स हैं जो कि CPU डिमांडिंग नहीं होते, ज़्यादातर ग्राफिक डिमांडिंग होते हैं, वो आप आसानी से रन कर सकेंगे, क्योंकि आपका CPU मोस्ट गेम्स में बाउंड करेगा अगर आप ये ग्राफिक कार्ड भी लगाएंगे। लेकिन जैसे कि एक जस्ट कॉज की सीरीज़ है, ये मोस्टली इनकी पूरी सीरीज़ GPU डिमांडिंग है। डेविल में क्राई हो गया, ये भी GPU डिमांडिंग है। लेकिन अगर आप GTA 5 जैसे पूछेंगे तो वो आपको ग्राफिक कार्ड इतना ज़्यादा फ़ायदा देगा नहीं। अच्छा, अब सेकेंडली अगर ये ग्राफिक कार्ड आप लेंगे, ये आपको अराउंड 6,500 या 6000 तक का आपको ये मिल जाएगा। इस हिसाब से आपका ये बजट तक अराउंड 10,000 में हो जाएगा, आपका पीसी बिल्ड कम्प्लीटली हो जाएगा। इसके बेंचमार्क भी मैं एंड में दूंगा। और दूसरी रिकमेंडेशन जो मैं दूंगा इसी बजट में, वो आपकी होगी GT 730। GT 730 का मसला ये है कि ये 2 वर्जन में आता है, जिसमें बंदा कन्फ्यूज़ हो जाता है, एक GDDR5 में और एक DDR3 में। DDR3 किसी सूरत आप बाय नहीं करिएगा, वो अराउंड 3000 तक का मिलता है, वो आप बाय नहीं करिएगा किसी भी सूरत, क्योंकि DDR3 इनफ नहीं है। आपको मोस्ट गेम्स में 20s में भी FPS मिल रहे होंगे, जो कि इनफ नहीं है। अगर आप 2GB DDR5 वाला बाय कर लेंगे वर्जन, जो कि मैंने OLX पैड देखा है, मैं यहाँ मेंशन भी कर दूंगा स्क्रीन पे, वो अराउंड 4,000 to 5,000 इस अराउंड में आपको मिल जाएंगे, लेकिन वो थोड़े बेहतर है।
लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि 4000 का अगर ये कार्ड है तो वो R7 260X से किसी सूरत में भी अच्छा नहीं होगा। R7 260X इससे काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, DDR5 वाले वर्जन से भी काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। लेकिन इसमें आप एंट्री लेवल गेमिंग एक तरीके से कर सकते हैं आप, जैसे कि CSGO वगैरह, इस पर आप 60 FPS प्लस अचीव कर सकते हैं। मोस्ट गेम Dota 2 ये सब आप आराम से रन कर सकते हैं इस ग्राफिक कार्ड पे भी। लेकिन ये थोड़ा GT 730 थोड़ा फ्यूचर प्रूफ नहीं होगा। चलें अब बेंचमार्क की तरफ चलते हैं। तो बेंचमार्क्स को देखने के बाद ये पता चलता है कि अगर आप R7 260X लगाएं, जो कि मेरी फ़र्स्ट रिकमेंडेशन है कि आप 4000 तक का आप Q6600 ले लें, और उसके साथ 6.5K तक का आपको ये आराम से मेरे हिसाब से मिल जाना चाहिए R7 260X। तो अगर आप ये ले लेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट होगा उन गेम्स में जो GPU डिमांडिंग होते हैं। जैसे कि आप बेंचमार्क में देख सकते हैं, मैंने वॉच डॉग्स को सिर्फ इसलिए इंक्लूड किया था क्योंकि वो GPU डिमांडिंग है थोड़ा। अब आप देख सकते हैं कि जहाँ वो GT 730 के साथ बिल्कुल अनप्लेबल एक्सपीरियंस था, उसके साथ वो थोड़ा प्लेबल एक्सपीरियंस हो गया। और मैं आप ये भी डिफरेंस देख सकते हैं, ऊपर मैंने बाकायदा लिखा है उनके कि जो GT 730 में मैंने जितनी बेंचमार्क्स किए थे वो 720 भी लो पे थे, और जो इस पे थे वो जो R7 260X पे थे वो सारे 1080p हाई पे, ऑलमोस्ट हाई सेटिंग्स, जैसे कि मीडियम टू हाई इस टाइप की सेटिंग्स थी, लेकिन मोस्टली सबकी हाई सेटिंग्स थी। तो आप देख सकते हैं कि कितना डिफरेंस में आया है। और मेरे हिसाब से 1080p गेमिंग के लिए अगर आप देख रहे हैं थोड़ा कि आपको कुछ गेम्स के लिए 1080p अगर आपको करनी है तो आप R7 260X के साथ जा सकते हैं। और अगर जैसे कि कुछ गेम्स ऐसे हैं जिससे R7 260X इतना फ़ायदा नहीं देगा, जैसे GTA 5 आप देख सकते हैं इतना ज़्यादा बेंचमार्क में फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि वो CPU डिमांडिंग है। समझ लो पूरी दुनिया ही जानती है इस बात को कि वो CPU डिमांडिंग है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये नया कंटेंट पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट्स में मुझे बताइएगा, और कोई भी क्वेश्चन हो तो पूछिएगा। इंशाल्लाह मैं ये बिल्डिंग की वीडियोस करता रहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।